बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये है नसाकी B8। इसका इमी ब्लॉक हो गया है, तो हम चेक करते हैं कि इसका इमी कैसे रिपेयर करना है। नसाकी B8। इनवैलिड सिम आ रहा है, इसका आईमी ब्लॉक हो गया। तो अब हम इसके आईमी देखना है कैसे चेंज होता है। ये भी नहीं लगा, ये भी नहीं लगा। स्टार 378 ये लग गया है। तो अब हमने इसके जो वर्ड हैं एंड वाले 4-5 ये मुकम्मल पूरा चेंज करना है, तो पूरा चेंज कर दें, नहीं तो एंड वाले 4 वर्ड चेंज कर दो, आपका इमेज रिपेयर हो जाएगा। अब ये खुद ही ऑन होकर ये ऑन करना पड़ेगा। चल गया इसके आई में जैस सिग्नल वैलिड सिम ख़त्म हो गया, जैस आ गया है। थैंक यू। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।